कंस्ट्रक्शन साइट पर सुबह सुबह काम शुरू होता है। रमेश, जो नया लेबर था, बिना हेलमेट पहने ही काम पर चढ़ने लगता है। तभी साइट सुपरवाइजर अर्जुन उसे रोकता है। रुको रमेश, एक छोटी सी गलती जिंदगी भर का दर्द दे सकती है। रमेश हेलमेट पहन लेता है। कुछ ही मिनट बाद ऊपर से एक छोटा पत्थर गिरता है जो सीधे उसके हेलमेट पर लगता है। रमेश डर जाता है, लेकिन समझ जाता है आज अगर हेलमेट न पहना होता तो मैं। अर्जुन मुस्कुराकर कहता है, कंस्ट्रक्शन में मेहनत जरूरी है, लेकिन सुरक्षा उससे भी ज्यादा।